Deep in Shivpuri district of Madhya Pradesh lies the little explored village of Tongra, a village filled with heritage remains. The first sight that greets a visitor here is a group of chhatris along the banks of a water body. Let's take a closer look. It is a group of medieval chhatris, undated, perhaps commemorating the former rulers of this place. Close by are two temples that now find themselves inside the water body, and no access is possible unless one has a boat or is prepared to dive in. But the most compelling aspect of Tongra's heritage is a group of temples nearby. Look at this ornately carved temple doorway that has been repurposed as the entrance to this complex. Time for a closer look. Magnificent iconography on the doorway. This looks like a modern temple inside, not quite what we were expecting. But in that corner on the left is something much older. Let's go towards it. Iconography of an era that long predates the main temple. Mandapa with a Shivlinga inside and more icons around. There are several old temples in this complex. The Madhya Pradesh State Archaeological Department has dated them to the 10th, 11th century CE period, and that dating, as well as the style of iconography, indicates the influence of the Kachpagata dynasty. While the temples here are far from being in a good condition, they have probably been saved from further destruction due to the new temple being built near them, giving them a layer of protection. Outside, we saw how temples have found themselves inside a water body. The complex is a beautiful place, utterly tranquil, as a place for prayer should be. It is filled with ancient iconography, including depictions of Brahma, Vishnu, Shiva, Ganesha, the Navagrahas, and other celestial beings. We'll speak to the people here to hear what they have to say about the iconography themselves. ये दरअसल है ना, ये अश्वदीप पालाज है ना, उसमें नीश के अंदर है। अच्छा। और इसमें एक हाथ में जो किताब नजर आ रही है, हाँ जी, और एक हाथ में चम्मच है, हाँ जी, और ये वरद मुद्रा है और उसमें वहाँ पर कमंड है, और जो थ्री हेडेड है इससे तो ये लग रहा है कि ब्रह्मा जी है, और चूंकि इनका चिन्ह टूट गया है वहाँ पर आगे से,
तो अगर यहाँ पर है ना, अगर वो शिप होता तो ब्रह्मा जी और अग्नि में कुछ सिमिलरिटीज होती हैं, ये सब चीज़ें होती हैं उसमें, लेकिन उनके पीछे का अग्नि का एक जनक आभा मंडल होता है। अगर वो वहाँ शिव था तो फिर ये हम ये कह सकते थे कि ये अग्नि है, मतलब ये ब्रह्मा जी की तरफ इशारा कर रहे हैं। और ये जो है ना अष्ट दिक्पाल में ये जो पूरब और दक्षिण के बीच का जो कोण है वहाँ पर इनकी स्थापना ज्यादातर की जाती है। और आप बालों के बारे में बता रहे थे, जटाओं के बारे में। जटाओं के बारे में, ये जटाओं में ये अगर यहाँ पे ये ब्रह्मा जी की जटा है ये, हाँ जी, अगर ये यहाँ पे फ्लैम की तरह दिखती तो फिर ये ना ये पूरी तरह से हो जाता है कि ये अग्नि दिखता है, लेकिन इसमें है ना जो ये जटाएं ऐसी जा रही हैं, ये ऊंची नहीं जा रही है, इसलिए ये ब्रह्मा जी की तरफ इशारा करते हैं। मूर्ति थोड़ा सा ज्यादा झरन हो गया है। बहुत बढ़िया। Before I leave this beautiful place of faith, I took the opportunity to ask a local villager who happened to be a retired policeman his version of its recent past. अच्छा जी बताइए आपका शुभ नाम? मेरा नाम जगदीश सिंह रावत है। अच्छा जगदीश सिंह जी, आपका पेशा क्या था? आप रिटायर्ड हैं बताता है? मैं मध्य प्रदेश पुलिस से रिटायर्ड हूँ। अच्छा जी, और आप इसी गांव के हैं, टोंगरा गांव के हैं? ना, इसी गांव का निवासी हूँ, टोंगरा। बचपन में आप ये मंदिर का समूह यहाँ पे खेलते थे या देखा देखा होगा आपने? हाँ, बचपन में तो देखा था, तब दूसरी व्यवस्था थी यहाँ। अच्छा, कैसी व्यवस्था थी? पहले एक हुआ था, मैं छोटा ही था। अच्छा जी, तब जो इसका व्यवस्था बनी है बाउंड्री की और जो व्यवस्था इसकी शुरू हुई मंदिर। अच्छा, तभी बनी थी उस टाइम। किस साल की बात होगी ये? आज से 55 साल है यज्ञ को। अच्छा, आज से 55 साल पहले, मतलब अभी हो रहा है 2021, तो 55 साल मान लीजिए 1967 की बात है ये। अच्छा, तो आपने सर्विस के दौरान अचानक मंदिर में कुछ बदलाव देखा, आपने कुछ किया यहाँ पे? वैसे वो मेरा आना जाना इधर ही है, और वैसे मैं ऊपर व्यक्ति वो परम वो बात दी हूँ, मैं धार्मिक प्रवृत्ति का दिमाग। हाँ जी, तो मैं सोचा कि ये बना हुआ स्थान है तो यहाँ पे कुछ रौनक के लाना, तो फिर मैंने जी 40-50 सूखे पेड़ लगाए, ये 1.5 साल से इनकी सेवा कर रहे हैं। अच्छा, और आपको ये प्रतिमाएं कहाँ मिली? ये प्रतिमा तो कुछ मंदिर तो प्रतिमा ही बनी है, जो मड़ी बनी है। हाँ जी, और इसके बाद में जब मैं छोटा था तो बता रहे थे पास में और खंडर मंदिर है नहीं। हाँ जी, तो ये यज्ञशाला की जब व्यवस्था हुई तो कुछ उसमें दबी मिली थी। हाँ, और कुछ जो खंडर मंदिर में सुरक्षा की दृष्टि से रौनक बढ़ाने मंदिर की लाकर जो रख दी है। अच्छा, तो दूर से आप भी लाए थे? छोटा ही था जब बताते थे। अच्छा, आसपास से गांव वाले लेके आए थे, इकट्ठा कर दिया? आसपास ही मंदिर है, पास मंदिर है, एक फल्लांग दो फल्लांग के आसपास मंदिर है। अच्छा जी, पुराने पुरातन मंदिर। अच्छा, अभी वो मंदिर है या पूरी तरह टूट चुके हैं? अभी वो मंदिर काफी बड़े बड़े स्लैब पड़े हैं। अच्छा, मंदिर नहीं है? मंदिर नहीं है। अच्छा, तो और यहाँ पे कोई पुरातत्व विभाग से आया था इनकी देख रेख करने के लिए, कभी कुछ हुआ है? अभी मेरी नॉलेज में तो कोई नहीं आया। कोई नहीं आया? इसके इतिहास के बारे में कुछ जानते हैं आप? इतिहास के बारे में खास मालूम नहीं है। तो पहले जो गांव इधर ही बसा था तो पूर्वजों ने जो मंदिर बनवाए पूजा के लाने श्रद्धा की दृष्टि से। हाँ जी। अच्छा, उस टाइम बनाया था पूरा। और ये जो मंदिर पानी में डूब गए, पास में देख रहे हैं आप, जो अब जो मंदिर पास में जो तालाब है, तो जो गांव पहले इधर था, अब जो गांव उधर पहुंच गया पहाड़ी यहाँ पे। हाँ जी, तो सुविधा की दृष्टि से शासन ने तालाब बनवाया। अच्छा। हाँ, और जो मंदिर तो एक तरह से पर जो वैसे बैसे हो गए थे, किसी ने ध्यान नहीं दिया, तब तो डूब में आ गए तालाब के अंदर। अच्छा, डूब गए तालाब के अंदर मंदिर? दो मंदिर है उधर, तालाब डूब में आ गए। ठीक है जी, बहुत बढ़िया, धन्यवाद।